साल से दूर हूँ मैं, इसलिए तो मशहूर हूँ मैं। खाना सही समय पे नहीं खा पाता, मजबूर हूँ मैं। और स्पेशल लाइन फॉर सब फेक रैपर्स, बेटा सुन तुमसे 4 बार के, हम 8 बार नहीं 9 बार नहीं बार बार के सुधारूंगा मैं इन सबको मार मार के। मेरे काम से फेमस होना चाहते ये मेरे नाम से, झंड रैपरों की गिनती करता झंडू बाम से। जुबान से जिल्लत निकलेगी, खून निकलेगा कान से, मुंह से नहीं बकते हैं ये बकते अपने। हाँ 5 साल की ये मेहनत, कब सोना कब खाना कब क्या करना मुझे कहमत। कितनों ने बोला रैप करके ना बरसे रहमत, तेरी क्या सुनूं बे मेरे माँ बाप है सहमत। चल बंद कर सीधा साउंड कम कर, तेरी ट्रक चलती है तो अपना चलता डंपर। बोल बच्चन शांत पत्ती चल छोटे कम कर, कॉल करके देख मेरा नंबर आवड़ा कम पर। अर्शों की परियों का मेला है और मैंने भी हर खेल खेला है। तू क्या जाने मैं दीवाना हूँ कच्ची कलियों का, क्यों ना माने मैं आवारा आशिक हूँ गलियों का। क्या प्यार किया कब वक्त इश्क में तो हार गया, कब वक्त इश्क मुझे मार गया, कब वक्त इश्क हाय रफाई। खड्डे नहीं खड्डों में रास्ते है, छाती है चौड़ी क्योंकि बम्बई हर सांस में है। डरना किससे जब समंदर भी साथ में है, पानी है गहरा और शूटर सब शाख से है। आया राग से तू जाएगा भी राग में, दिमाग में ये डाल दे तू शातिर हर चाल में। हूँ शातिर वही टाउन में, काम में लगाव अगर सही सा अमाउंट है, छोटे जरा अकाउंट है। खिलाने वाले हाथ को नहीं काटने का, मिलाने वाले हाथ को नहीं चाटने का। तेरी है थाली तो अपने में खाने का, अपनी हरकतों को दूसरों में नहीं बांटने का। ये बम्बई वाली रूल छोटे कूल छोटे, क्लास आने के लिए थोड़ा पढ़ना पड़ता स्कूल छोटे। मत भूल छोटे, नंबर 1 रूल छोटे, बाप होता बाप और तू तो मेरा